अस्सलामुअलैकुम। कितना यार मैं गंदा लग रहा हूँ। अभी नहा के आता हूँ, फिर वीडियो बनाते हैं अच्छी सी। आ गया मैं। यार जब से मेरे 100 सब्सक्राइबर्स हुए हैं ना, मेरा एक ड्रीम था कि मैं एक गिम्बल लूँ। ठीक है, गिम्बल लूँ, अच्छा सा ट्राईपॉड लूँ, अच्छी क्वालिटी का माइक्रोफोन लूँ। तो यार मेरा ड्रीम पूरा हो गया है, मेरा गिम्बल आ गया है। तो उसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। यार इस गिम्बल के बारे में मुझे कुछ इतना ख़ास तो पता नहीं है, मतलब फ़र्स्ट टाइम मैं यूज़ कर रहा हूँ। ठीक है, जितना मुझे पता है मैं उतना आपको बता सकता हूँ। ठीक है, यहाँ पे इसके कुछ लॉक्स होते हैं कैसे खुलता है ये? आई थिंक इसका लॉक ये खुल चुका है। इसको अनलॉक इस तरह करते हैं शायद। ये हमारा गिम्बल अनलॉक हो चुका है। और इसका यहाँ पे एडजस्टमेंट होती है। यहाँ पे आपका मोबाइल लगता है, इसको आपने थोड़ा लूज़ करना है पीछे से जो है, और फिर ये थोड़ा मूव हो सकता है। इधर आपका मोबाइल फिर लग जाएगा। ठीक है, इसको फ़िलहाल स्टार्ट करते हैं। अब ये इसका पावर है ना। इस गिम्बल के बारे में थोड़ा बहुत सर्च करके आया, तो मुझे इतने कुछ इसकी खास इन्फॉर्मेशन नहीं थी। अब हम इसको करते हैं, मैं इसको थोड़ा बहुत ट्यूटोरियल वगैरह लेके आया हूँ। ये हमारा मोबाइल है, इसको हमने इसके अंदर डालना है, एडजस्ट करना है। वेट, ये फ़ोन हमारा इसके अंदर डल गया है, एडजस्ट हो गया है। ठीक है, आपने फिर इसको अनलॉक कर लेना है। इसको आपने जो से ना और भी एडजस्ट इसके होते हैं, क्या कहते हैं, इसका एक लॉक होता है यहाँ पे, उधर से आप इसको अनलॉक क्या कहते हैं एडजस्ट वगैरह कर सकते हैं। ये जो लॉक है ना, ये देखें, ये वाला जो लॉक है, इधर से आप इसको थोड़ा लूज़ करें। और वेट, मैं आपको करके दिखाता हूँ। ये थोड़ा सा लूज़ हुआ, और आप इसको थोड़ा बहुत एडजस्ट वगैरह कर सकते हैं। हाँ, इसको मैं थोड़ा एडजस्ट करता हूँ। ठीक है, अब ये ठीक मुझे लग रहा है। इसको अब मैं टाइट कर दूँगा। अब हम अपने गिम्बल को स्टार्ट करते हैं। देखिए, मैं इसको स्टार्ट करता हूँ। देखें, हमारा गिम्बल हो गया स्टार्ट। लुक एट दिस। कोई शेक वगैरह नहीं है इसके अंदर। देखिए, चलो ठीक है,
इसका अगर आपको प्रॉपर रिव्यू चाहिए ना, इस गिम्बल का अगर आपको प्रॉपर रिव्यू चाहिए तो मुझे कमेंट से बताएं, लाइक करें इसको। और वीडियो एंड करने का टाइम आ गया, ठीक है। इसका मैं प्रॉपर रिव्यू, अच्छा परसों जौन सी है ना, इसके बाद हो सकता है मैं इसका रिव्यू डालूँ, या कल मैं हो सकता है एक गाड़ी की वीडियो एक और आ रही है वो डालूँ, ठीक है। तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट लाजमी करें। अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।